डॉक्टर साहब, आजकल खांसी की प्रॉब्लम बहुत कॉमन है, ये बच्चों में भी है, बड़ों में भी है, तो इसके लिए क्या प्रिकॉशंस हैं? निधि, जो खांसी होती है वो मेनली हमें इन्फेक्शन के कारण होती है। जब हमारे अंदर चेस्ट में इन्फेक्शन या वायरसेस के कारण या कोल्ड, जब हमें फ्लू हो जाता है तो वहाँ से हमारा जो कफ है वो कफिंग इंक्रीज़ होनी शुरू हो जाती है। हमारे लंग्स से जब हम एयर एक निकालते हैं, श्वास नलियों को क्लियर करने के लिए जो वॉइस निकलती है उसे हम कफ बोलते हैं। तो कफिंग जो होती है वो बहुत परेशान करती है। कई बार अगर वो बार बार आ रही है तो हम परेशान हो जाते हैं, और हम बड़ी जल्दी से चाह रहे होते हैं कि कफ जो है फटाफट से बस जो ठीक है हो वो जाए। ठीक हो जाए। तो आयुर्वेद में जो अमूल्य हर्ब्स ने जो कफ सिरप निकाला है, ये बहुत ही सेफ और बहुत ही नॉन सिडक्टिव है। इसके अंदर कुछ भी ऐसे आपको नशा जैसा फील नहीं होगा। ये आप प्रेग्नेंट लेडीज़ को या बच्चों को आप दे सकते हो, उन्हें नींद नहीं आएगी इसके बाद। जैसे हम आमतौर पे कई जो कफ खांसी सिरप्स के के अंदर सिरप हम होते हैं, सुनते हैं कि हाँ, ये कफ सिरप लेने से थोड़ी नींद बहुत डिजीजेस ज्यादा आ रही आती है है। या नींद आ रही है, तो वो सब प्रॉब्लम्स इसके साथ नहीं होती। इसके अंदर बहुत अच्छी हर्ब्स डाली गई हैं जो हमारे श्वास में, जो हमारे लंग्स के अंदर जमा हुई बलगम है उसको बाहर निकालते हैं, और जो इन्फ्लामेशन हमारी श्वास नलियों में आ जाती है उसको भी ये ठीक करता है। और इसका बेस्ट जो लेने का तरीका होता है वो होता है गर्म पानी के साथ। अगर आप गर्म पानी के साथ लेते हो तो आपको 2-3 दिन के अंदर ही इसका इफेक्ट बहुत अच्छा दिखाई देता है। 2-2 चम्मच इसे लेना चाहिए, 3 बार लेना चाहिए विद हॉट वाटर, या चाय के साथ भी कई लोग इसे लेते हैं तो वो भी बहुत है। पहले आप इसके 2 चम्मच ले लो, और ऊपर से अगर आप चाय ले लेते हो तो इसका बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। इसके अंदर बनफशा, मलेठी, इस तरह की जड़ी बूटियाँ डाली गई हैं। जो हमारी तुलसी है इसके अंदर, हनी है इसके अंदर, जो कि हमारी जो चेस्ट प्रॉब्लम्स हैं, जो लंग्स प्रॉब्लम है, उनके लिए बहुत बेनिफिशियल है। क्या ये छोटे बच्चे भी ले सकते हैं? हाँ जी, ये बिल्कुल सेफ होता है। ये छोटा बच्चा, चाहे कुछ महीनों का बच्चा क्यों ना हो, आप उसे भी कुछ ड्रॉप्स दे सकते हैं, क्योंकि ये बिल्कुल सेफ है। इसमें हनी होता है, टेस्ट अच्छा होता है। तो आप पैदा होते बच्चे से लेके आप बड़े तक को आप नॉर्मल इसको कफ दे सिर्फ सकते बड़े हैं। कड़वे से होते हैं, नहीं नहीं, ये इसका टेस्ट में भी टेस्ट बहुत अच्छा है। इसका टेस्ट ओके। बहुत अच्छा है। तो आप इसे किसी भी एज में, पैदा होते बच्चे से लेके बुजुर्ग तक को आप ये रिकमेंड कर सकते हैं।